तुम यहाँ गलत चीज बता रहे हो, लोगों को सर्विस कराते हैं गलत चीज बता रहे हो। पैसे निकालने के लिए बाइक की सर्विस के लिए देखते हैं कितना लगता है। पूरी सर्विस होगी बताऊंगा मैं आपको वीडियो में बने। की फॉल्ट आई हुई है कार्बोरेटर की। ये पूरा डेड हो चुका है और 2011 या 12 मॉडल एफजेड में डेड हो जाता है। अगर आपके पास होगी तो आपको इसकी फॉल्ट आएगी 12 साल बाद। 12 साल इसकी लाइफ हो गई। अब ये नया डालेंगे। ये लगवाना ही नहीं है यार, चल गया अंदर से। ये हम रेकमेंडेड नहीं करते। अरे ये लगवाना है नहीं लगवाना? नहीं क्यों? खराब हो गया। तेज बोलो ना। खराब हो गया भाई। ये मना कर रहे हैं लगवाने को और मैं रेकमेंड नहीं करूँगा इसको, क्योंकि बिकॉज अगर आपकी बाइकों में लगा है या आपने लगवाया है तो ये ज़्यादा ऑयल पीता है, क्योंकि इसमें रेस ज़्यादा उठाता है इसलिए। तो हमारे विष्णु भाई बताएंगे। और ये जल भी जाता है अंदर। ज़्यादा स्पीड में बाइक जाती है तो ये देखिए अंदर से जला हुआ है, होल हो रखा है। काम चल रहा है बढ़िया। पूरी बाइक खोल दी है इन्होंने। मैं तो रेकमेंड करूँगा इन्हें, अगर करोल बाग आना तो यहाँ पे आना है शॉप पे और एक बार सर्विस करा लेना। फिर अगर ना समझ में आता तो आप कमेंट में बता देना। अगली बार आप खुद ऑटोमेटिकली अपनी बाइक यहाँ लेके आ जाओगे। मेरी रिकमेंडेशन। ले लो गद्दे ले लो, काम आएगा रात में। क्यों काम आएंगे? रात में काम आएगा भाई, सोने के टाइम। ओए कह रहे सोने के टाइम गद्दे काम आएंगे। तुम यहाँ गलत चीज़ बता रहे हो, लोगों को सर्विस कराते हैं गलत चीज़ बता रहे हो। इनसे बात मत करना, सर्विस कराते हैं बाइक पे। ये टाइम इन्वेस्ट करते हैं बस बंदों का, काम कुछ नहीं करेंगे। काम वही करते हैं यहाँ लोग। विष्णु भाई गद्दे में लगे हुए हैं। कह रहे गद्दे ले लो। बोलो आओ। किसका आवाज दे रहे हो? वो काम से होता है। आज हमें कवर कर रहे हैं काके भाई। इनको तो आप जानते ही होंगे, कहीं ना कहीं किसी ना किसी ने तो देखा ही होगा। लग रहा है इसमें हम 11:30 बजे के आए हुए हैं। कितने बजे आए थे हम? आए हुए 12 बजे। हम 12 बजे आए थे और अभी टाइम हो रहा है। अभी क्या टाइम हो रहा है? 2 बज गए और अभी भी पैक नहीं हुई। मैं दिखाता हूँ आपको। में काम चल रहा है, देख लो। ये सारा काम हो रहा है, पिस्टन का हो रहा है, कार्बोरेटर हो रहा है, सर्विस हो रही है। हम एक्चुअली सर्विस के लिए आए थे पर उन्होंने बताया कि पिस्टन का भी आपका सारा वीक है, कार्बोरेटर भी लीक कर रहा था। तो ये सारा कॉस्ट वगैरह जो बनी है वो सारी मैं आपको डिटेल्स में एंड में बताऊँगा, जो भी एंड्स में लेगा। और ये सारा मेरा सामान आया, देखिए ये सारा, और आधा लगा दिया। 12 साल बाद पिस्टन का काम हुआ है इसके अंदर। एफजेड 2011 मॉडल है ये मैकेनिक है, इनसे फिल्टर नहीं खुल रहा। पूरी खोल रखी है भाई, पूरी खोल रखी है। नया कार्बोरेटर डलाया जा रहा है।
सब्सक्राइबर पुराना है। इन्होंने अभी अभी लाइट बेची है, वो जो पीछे बंदा खड़ा है ना, ये वाली कह रहा था मैं। 700 रुपये कैश